Hello, मेरा नाम रबिया है। हाय, मेरा नाम आया है। वेलकम टू ब्लेशिंग रशियन चैनल। आप कैसे हो मरिया? आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह। और आप कैसे हो रबिया? अल्हम्दुलिल्लाह। So today I'm so happy. We are happy. Okay. For your information, syukur alhamdulillah, we already got our Malaysian Girl Relations channel back. Alhamdulillah. But we are not done it by ourselves, right? We have someone that helped to help us, and he is kind of is special to us because of he really helped us to finally got this channel back. Yes. So let me introduce who is he. Let us welcome. Please welcome, sir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. आप कैसे हो? Alhamdulillah, मैं ठीक हूँ। आप लोग कैसे हैं? Alhamdulillah. So, guys, this is the person who helped us. He is Pakistani who live in Malaysia, work in Malaysia. All right, I'm so happy. All right, so why not you introduce yourself to Allah? Okay. Yeah. Assalamualaikum, guys. मेरा नाम है एहतिशाम है। Should I talk in English? Which one is more convenient? My name is एहतिशाम and I live here nearby to their both of house. So yeah, I knew them. I saw their video on the Facebook, and when their account got hacked, the channel got hacked, and after that I contact them and I ask them if they need my help, and thank you guys that you guys trusted me, that you guys provided me all the passwords and everything, and yeah, alhamdulillah, finally the channel is back. But it was not that easy. Yeah. As you guys know that we contacted YouTube through a lot of ways. We did our best. We contact through the Twitter, everywhere, we as much as we could, but they didn't give us any response. Mm-hmm. So what we had planned, that I asked them to make another channel, so mm-hmm. which was a Malaysian Girl Reactions 2. Now it's changed to Malaysian Food Review. Yeah. So continue. Then as you guys know that once you reach to 25,000 subscriber, then YouTube provide you the chat option. So yeah, once the channel reached to the 25,000 subscriber, we got the chat option. We contacted them through the chat and asked them please check their Twitter, because we follow them on a Twitter too. Because if your channel has got hacked, so please make sure follow them on a Twitter and then contact them through the Twitter. Then they can respond to you. But sometimes they don't do that, like in our case, mm-hmm. they didn't respond. Mm-hmm. And after that we chat with them and then they respond through the Twitter. So they needed a lot of proof from us, and we provided all the proof, and alhamdulillah, today the channel is back. So yeah, I will guide you guys how can you guys save from hacking. So very kind of you. Yeah, no problem. And the information I'm going to provide you, I don't think so you can find it on the internet right now. It will be quite unique. So should I provide the information in Urdu or just provide it in English? I think because of our audience is mostly they understand Urdu language, so okay. It'll be convenient if you can speak okay. Urdu. So चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करें। अच्छा गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मलेशियन गर्ल रिएक्शन का अकाउंट है, और अगर आप लोगों का अकाउंट हैक हो चुका है ना, तो आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका अकाउंट जो है वो हैक हो चुका होगा। तो उसका पता कैसे लगाएंगे? आप अपने यूट्यूब चैनल में जाइए, ये सब काम जो है आप लोग पीसी से कीजिएगा, ठीक है, मोबाइल से ना कीजिए, क्योंकि मोबाइल में कुछ चीज़ें ये नहीं दिखेंगी, ठीक है। तो आप अपने पीसी में जाइए, ये पीसी में खोलिए सब कुछ, और उसको खोलने के बाद जो है ना, तो आप
चले जाइए यहाँ पर, यहाँ पर जी बिल्कुल। अगर ये जगह आपको नहीं मालूम तो जैसे YouTube खुलता है यहाँ पर आप क्लिक करें और यूअर चैनल में जाए, तो यूअर चैनल में खुलने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। फिर यहाँ पर जो आपकी जो पिक्चर है ना, प्रोफाइल पिक्चर जो जो YouTube की पिक्चर है, आप उस पर क्लिक कीजिए और एडिट कीजिए। आप जैसे ही एडिट करेंगे ना तो ये एक और पेज में खुल जाएगा, एक और लेआउट में चला जाएगा, जैसे कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पर लिखा हो कंट्रोल व्हाट पीपल सी अबाउट यू, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आपका नया चैनल है वो उसका भी मैं सिखाऊंगा कैसे करना है। तो आप अगर का पुराना चैनल है तो ये स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो जैसे ही ये जगह खुलती है यहाँ पर आप आ जाइए, यहाँ पर अकाउंट में आप जैसे खोलेंगे यहाँ पर लिखा होगा मैनेज अकाउंट, ठीक है। मैनेज अकाउंट में जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना तो कुछ इस तरीके से ब्रांड्स अकाउंट डिटेल्स खुल जाएगा। तो आपने करना क्या है, यहाँ पर आपने देखना है कि अगर आपके साथ कोई और ऐड है ना तो यहाँ दिखेगा, नहीं दिख रहा तो या मैनेज परमिशंस में क्लिक करें। मैनेज परमिशन में आप जिस तरीके से क्लिक करेंगे ना तो आपको ऑनर्स दिख जाएंगे कि कौन कौन ऑनर्स हैं। अगर आपका अकाउंट हैक है ना तो यहाँ पर आपके साथ कोई और नाम जुड़ा होगा, यहाँ जो मैनेज परमिशंस में है ना तो उसमें आप देखेंगे वो ज़्यादातर या ओनर लिखा होगा या प्राइमरी ओनर लिखा होगा। वो आपको चेक कर रहा है कि किस टाइम आपकी कोई वीडियो जो है वो जो है व्यूज ज़्यादा आ रहे हैं ना, तो उसी टाइम वो आपका हैक करेगा, क्योंकि उसी टाइम उसको चाहिए वो उसको अपना फ़ायदा उठाना है। या तो वो क्या करेगा, अपनी वीडियोज़ अपलोड करेगा आपके चैनल पर। वो आपके चैनल पर वीडियो नहीं अपलोड करेगा तो वो क्या करेगा, जो उसके चैनल्स हैं वो उसको आपके प्लेलिस्ट से जोड़ देंगे और जो प्लेलिस्ट है ना आपके उसके अंदर अपनी वीडियोस जो है वो डाल देंगे, तो वो अपना चैनल प्रमोट करेंगे इसी तरह। तो आपने क्या करना है, आपने ये चीज़ कर दी नहीं। अगर आपका नया अकाउंट है वो भी मैं सिखाता हूँ, आपका नया अकाउंट है आप नए अकाउंट में आ जाइए यूअर चैनल के अंदर, और जैसे ही आप यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाएंगे ना, YouTube स्टूडियो के अंदर यहाँ पर आप सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर लिखा होगा परमिशंस, परमिशन में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कि ऑनर कौन है इस चैनल का, ठीक है। अगर ये चीज़ें अगर आपने देखा यहाँ पर ऑनर कोई और है तो उसको जल्दी से जल्दी डिलीट कीजिए, ठीक है। और अगर यहाँ पर ऑनर चेंज हो गया और आपको जो है वो एडमिन में रखा है या एडिटर में रखा है तो स्ट्रेट अवे जल्दी से जल्दी यूट्यूब से राता कीजिए। यूट्यूब से राता कैसे करना है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्रिएट स्टूडियो क्लासिक, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ना स्किप कीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे गो टू या क्लासिक वर्जन में जाइए, जैसे क्लासिक वर्जन में जाते हैं आप यहाँ पर लिखा होगा हेल्प एंड फीडबैक, जैसे आप क्लिक करेंगे हेल्प एंड फीडबैक में तो कुछ के ऑप्शंस आते हैं यहाँ पर, मोनेटाइजेशन इज डिजेबल फॉर माय चैनल, ठीक है। आपने क्लिक कर देना है तो यहाँ पर ज़्यादातर ऑप्शन आता है, नहीं आता तो आप बैक जाइए, नीड हेल्प, क्रिएट सपोर्ट, और यहाँ पर मोनेटाइजेशन है एडसेंस अकाउंट। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पर लिखा होगा रिक्वेस्ट चैट, ठीक है। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे रिक्वेस्ट चैट में तो ये कुछ ऐसा खुल जाएगा, आप अपना फॉर्म भरिए और उसी टाइम YouTube की टीम आपसे रब्ता करेगी और आप उनको स्ट्रेट अवे बता दीजिएगा कि आपका अकाउंट हैक हो चुका है, आपकी ओनरशिप चेंज कर दी है। नहीं हुआ चैनल आपके पास नहीं है तो आप जो है ट्विटर के ज़रिए रابطہ कर सकते हैं। आप ट्विटर में जाएंगे तो ट्विटर में आप जैसे ही लॉगिन करेंगे ट्विटर में आप लिखिए टीम यूट्यूब, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ यूट्यूब टीम में जाइए टीम यूट्यूब, हाँ बिल्कुल। तो इनको जो है आप फॉलो कीजिए और इसके बाद इनको मैसेज कीजिए आपका अगर अकाउंट हैक है तो, इनको अपने जो आपके पास जो डिटेल्स हैं वो आप उसको सेंड कीजिए। सबसे बड़ी बात जो है वो आप अपने जो चैनल है ना, जो आपका चैनल का यूआरएल है, आप जैसे ही अपने चैनल में जाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ही आप अपने चैनल में जाते हैं ये छोड़ के
ये आपको दिख रहा होगा ना reviews as ये मिटा के ये आप अपने साथ सेव कर दीजिए. ये URL जो है ना ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. आप URL को सेव कीजिए और जब आप इस URL को सेव करेंगे ना तो उसके बाद क्या होगा कि अगर वो अगर आपका जो चैनल का ओनरशिप वो चेंज करेगा ना तो YouTube आपसे मांगेगा जो पुराना जो आपका रियल URL है वो बताइए. वो जब आप उसको नहीं बताएंगे आप उसको बताएंगे मिसाल के तौर पर ये मलेशियन गर्ल रिएक्शन चैनल है ठीक है और मिसाल के तौर पर आपने जो URL चेंज किया हुआ है वो है YouTube.com/MalaysianGirlReaction ठीक है. तो आप अगर वो उनको वो सेंड करेंगे ना तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे. उनको ये चाहिए ये आईडी है जो आपके चैनल की आईडी होती है ना ये उस आईडी का कोड है. तो ये कोड हर एक चैनल का अपना आईडी कोड होता है. तो आप उसको इस चैनल के URL को कॉपी कीजिए और ये किसी जगह सेफ ऐसी जगह रखें जहाँ पर आपको पता है कोई डिलीट नहीं करेगा. अच्छा तो मलेशियन गर्ल रिएक्शन का जो चैनल है ना वो इसी तरह हैक हुआ है कि इन्होंने क्या किया कि लॉगिन किया गूगल क्रोम से और उसके बाद जो लॉगिन किया यहाँ पर आपको ऑप्शन आता है कि आप अपना पासवर्ड सेव करना चाहते हैं तो इन्होंने सेव किया. लेकिन जो सबसे बड़ा मसला है ना जब आप पासवर्ड सेव करते हैं अगर आपका जो कंप्यूटर है ना वो एक दफ़ा हैक हो गया या जो पीसी है या लैपटॉप है कुछ भी है आपके पास वो है एक दफ़ा हैक हो गया तो वो बैकग्राउंड में जो हैकर है वो काम करता है और आपको पता भी नहीं लगता. वो कैसे आपका पासवर्ड चुराते हैं मैं आपको बताता हूँ. आप अगर आप अपने यहाँ जो 3 dots है ना जो आप गूगल क्रोम है या कोई भी कोला है आप फायरफॉक्स है या कुछ और भी है तो वो अगर आपने कोला है यहाँ पर ये 3 dots आप देख रहे हैं ये 3 है कि 3 dots है हाँ तो इस पे अगर आप क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पर ये सेटिंग्स का ऑप्शन आता है सेटिंग्स. हाँ यहाँ आप जब क्लिक करते हैं ना तो आप यहाँ पर लिख लिए पासवर्ड. जब आप पासवर्ड लिखते हैं ना ये आ जाता है पासवर्ड ठीक है. तो आप अगर जब आप इस पासवर्ड पे क्लिक करेंगे ना तो आपके होश उड़ जाने हैं क्योंकि जो आपने चीज़ें सेव की है ना वो एक क्लिक दबा के यहाँ पर शो द पासवर्ड आप जैसे ही वो क्लिक करेगा ना तो उस जो आपने पासवर्ड सेव किया है जो YouTube का है या Gmail का है कुछ भी है वो यहाँ पर साफ दिख रहा है उसको. आप क्या कीजिए आपका जो है आपके अगर आप कोई और विंडो 7 वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो काइंडली उसको जल्दी से जल्दी डिलीट कीजिए. विंडो 7 का कोई फ़ायदा नहीं है. अगर आप कोई विंडो 8 वगैरह यूज़ कर रहे हैं ठीक है लेकिन वो भी ओरिजिनल होनी चाहिए. नहीं है ओरिजिनल तो फिर बहुत मसला होगा ठीक है. फिर ये जो है ना आपको पता होगा जो अपना एंटीवायरस है जो विंडोज़ का विंडोज़ 8 में आता है और विंडोज़ 10 में इज एग्जैक्टली सेम आता है. आपने यहाँ पर आके इस जगह पर यहाँ पर नहीं क्लिक करना ये इस जगह पर क्लिक कर देना है. जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आ जाएगा मैनेज सेटिंग्स. तो YouTube जो हैकर्स होते हैं ना वो पहले आपका जब इंटर होते हैं सबसे पहले ये जगह ऑफ करते हैं ये सारे ऑप्शंस ऑफ करते हैं ताकि आपको नोटिफिकेशन नज़र ना आए कि वो कुछ इनलीगल तरीके से एक्टिविटीज़ कर रहे हैं आपके चैनल पर. तो ये सारे ऑन रखिए. उसके बाद जो है बैक जाइए. अगर उसने कोई वायरस फाइल जो है वो छोड़ दिया है क्योंकि बाज़ औक़ात आप ऐसे वेबसाइट्स पर जाते हैं जैसे टोरेंट्स वगैरह काइंडली टोरेंट्स पे जाते वक्त बहुत ख्याल रखें. बहुत ख़तरनाक चीज़ है टोरेंट जो है क्योंकि वो आपके सारा डेटा आपसे चुरा लेते हैं और आपको पता भी नहीं चलता. फिर आप क्या करें यहाँ पर जाइए हम एंटीवायरस में आ गए थे यहाँ पर ये डबल क्लिक किया ये जगह आ गई ठीक है. तो यहाँ पर ऑप्शन होगा स्कैन ऑप्शन. यहाँ पर आपने फुल पे क्लिक कर देना है. फुल पे क्यों क्लिक करना है क्योंकि फुल पे हम इसलिए क्लिक कर रहे हैं कि अगर उसने किसी ऐसे फोल्डर में रखा है जैसे कि विनरार में रखा है वो वायरस या कुछ और जगह में रखा है तो वो इस फुल जब आप फुल पे क्लिक करेंगे ना तो वो डिटेल में जाएगा. वो हर जगह आपका जो है वो अगर वायरस उसने जहाँ छुपाया है वो अगर आप क्विक में क्लिक करेंगे तो वो स्कैन नहीं करेगा. रार फाइल को विनरार फाइल जो होते हैं उसको स्कैन नहीं करने वाला ठीक है. और सबसे जो मेन बात है ना आपको हैकर्स क्या करता है कि आपको ईमेल भेजता है
और ईमेल में आपको लिंक्स भेजता है, तो मेहरबानी करके जो आपके जो जिस आप जिस जो ईमेल्स आप रिसीव कर रहे हैं ना, या तो वो उसके लिए अलहदा कंप्यूटर उसमें खोले, ठीक है, और वो ईमेल एड्रेस अलहदा होना चाहिए जो कि करंट आपका जो ईमेल एड्रेस है ना यूट्यूब का, उससे अलहदा होना चाहिए, क्योंकि एक होगा ना तो अगर आपने गलती से क्लिक कर दिया तो उस आप समझ ले कि उसने आपका जो चैनल है ना वो उड़ा दिया। सेम यहाँ पर जो मलेशियन गर्ल रिएक्शन का चैनल था, उनको स्पॉन्सरशिप का आया, इन्होंने कुछ नहीं किया, बस खाली क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद उन्होंने अपना काम कर दिया जो उन्होंने करना था। तो ये कुछ स्टेप्स हैं, आप इसको फॉलो कीजिए। अगर आपके जहन में कुछ और सवाल है, कुछ और मसला है, तो आप मुझसे राता कीजिए। जो मेरा फेसबुक है गेम प्ले बाय एहतिशाम, उसमें आप मुझसे राता कीजिए, मैं मुझसे जितना होगा मैं आपको हेल्प करूँगा। तो चलिए स्टूडियो वापस चलते हैं मलेशियन गर्ल रिएक्शन में। Oh, like that. Yes. Yeah, okay. We don't know about it, right? Yeah. So thank you so much. No problem. And if suppose like their case, their account got hacked, okay? So that, yes, if you have your account is still there, the Gmail account is still there, so you guys can straight away contact through that Gmail, okay? If you don't know, you can search about this thing, how to contact YouTube, if you have the Gmail account. If you don't have, then follow my steps, what I gave it to you right now. So last but not least, okay. I have my own channel, yes, Gameplay by Ahtisham. So please guys, subscribe my channel. मेरे चैनल पर जाइए, सब्सक्राइब कीजिए मुझे। I'm talking in English right now. Okay. So subscribe कीजिए। We will put your YouTube link in our description below. Please. So the channel, your channel, the video will be in Urdu language, yes, right? Yes. So it'll be convenient and for you guys to follow him, subscribe and share the video as well. I believe that you guys will like it. Thank you. And why not you guys do some, you know, reaction on my video someday? Okay. Why not? Because you help us a lot. Yeah. Yes. Thank you so much. So wait, before we end it, let not be confused. We still have Malaysian Girl Reactions as our reactions video, and then Malaysian Girl Reactions 2 changed to Malaysian food review. So please, if you ask me which channel that you should follow, please follow both. Actually, follow Malay Girl Reacts as well. Malay Girl Reacts and Gameplay by Ahtisham. Okay. Follow all of us and subscribe all of us. Will be a lot of food review videos. Reaction and game. Okay, sorry for interrupt. Okay. Food review. So, inshallah, will be soon. And maybe we can invite Mr. Ahtisham. Of course. Alright, guys, thank you so much because of your support, your patience, and your help. Alhamdulillah, we are here until today. Thank you so much. We really appreciate it and we can feel your love. Thank you so much. Don't forget to share our video with your family members and friends. Do subscribe our channel. Malaysian Girl Reactions, Malay Food Review, Malay Girl Reacts, and Gameplay by Ahtisham. Okay, so follow our social media. Malaysian Girl Reactions. We have Facebook, Twitter, and also Instagram account. Thank you so much. Till next time. Assalamualaikum.